بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم، أما بعد. پہلے درود شریف ایک دفعہ پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد وبارك على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. میرے پیچھے پیچھے پڑھ لیجئے گا. ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخير وبك نستعين یا فتاح یا علیم. اللهم صل على محمد وسلم. اچھا جی بچوں، ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ جی جیسا کہ یہ کورس ہے ایڈوانس صرف نحو کے حوالے سے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو صرف نحو وغیرہ کچھ نہ کچھ آتی ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کے اندر اور زیادہ ہم تھوڑی سی مہارت پیدا کر لیں تاکہ ہمیں عبارت پڑھنے کے اندر کوئی مشکل پیش نہ آئے. ہمیں صرف نحو کیوں چاہیے ہوتی ہے؟ صرف نحو ہمیں اس لیے چاہیے ہوتی ہے کہ عربی کے اندر جو عبارتیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، جو الفاظ لکھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ اعراب کے بغیر ہوتے ہیں اصل میں. جو لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، آج کل تو ہر کتاب کے اوپر اعراب لگا دیے گئے، لیکن اعراب کے بغیر ہوتے ہیں. جب اعراب کے بغیر ہوتے ہیں تو اس کے اندر آپ لوگوں کو جیسے پہلے معلوم ہے کہ صرف کا تعلق کیا ہوتا ہے، لفظ کے آخری حرف سے پہلے تک ہوتا ہے. تو ایک تو آپ نے لفظ صحیح پڑھنا کیسے ہے، اس کے اوپر زیر زبر پیش کس طریقے سے پڑھنی تھی. نمبر دو، پھر آپ نے آخر میں کیسے پڑھنا ہے، جو لفظ کا آخر ہے، حرف ہے، جو آخری حرف ہے اس پہ کیا پڑھنا ہے، اور ان کو آپ نے ملانا کیسے ہے. تو بیسیکلی یہ دو چیزیں ہوتی ہیں آپ کے عبارت پڑھنے کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں، ٹھیک ہے نا، عبارت پڑھنے کے ساتھ. اور اگر آپ عبارت صحیح نہیں پڑھو گے تو آپ اس کا مطلب ہے ترجمہ بھی صحیح نہیں کر سکتے ہو. اگرچہ ہمارے استاد جی جو ہیں مفتی حسن صاحب دان برکاتہم کہتے ہیں یہ طلبہ کی کرامت ہے کہ عبارت غلط بھی پڑھ کے ترجمہ صحیح کر لیتے ہیں، ترجمہ صحیح کر جاتے ہیں. لیکن عام طور پہ کیا ہے کہ اگر آپ عبارت غلط پڑھتے ہو تو آپ ترجمہ بھی صحیح نہیں کر سکتے. اچھا، جب ترجمہ صحیح نہیں کر سکو گے تو اس کو سمجھو گے کیسے؟ تو ساری کی ساری کتابیں جتنی بھی ہیں، وہ ساری کی ساری آپ کو معلوم ہے کہ وہ عربی کے اندر ہوتی ہیں، اور عربی کے اندر ہونے کی وجہ سے ہمیں ان کو پھر یہ ہماری مجبوری بن جاتی ہے. اور میں کئی دفعہ آپ سے جو پہلے سے بھی پڑھتے آ رہے ہیں سارا، میں نے ہمیشہ آپ لوگوں سے عرض کیا ہے کہ ایک بات یاد رکھنا، اگر آپ کی صرف نحو کمزور ہے، ٹھیک ہے نا، چاہے نمبر آپ کے جتنے مرضی آ جائیں، اگر آپ کی صرف نحو کمزور ہے تو آپ جو علوم کے اندر آپ کے اندر کمزوری رہے گی، علوم کے اندر کمزوری رہے گی، کیونکہ ساری کتابیں کیا ہوتی ہیں، وہ عربی کے اندر ہوتی ہیں. تو اگر ایک آدمی کی صرف نحو مضبوط ہے، اگرچہ اس نے کسی علم کے اندر محنت نہیں بھی کی، مثال کے طور پہ اصول فقہ ہے، اس میں محنت نہیں بھی کی، لیکن وہ کبھی بھی تو کیا کر سکتا ہے، اپنی اس صرف نحو کی استعداد کی وجہ سے اس فن کے اندر مہارت پیدا کر سکتا ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ نے عربی عبارت صحیح طریقے سے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے نا، عبارت آپ نے صحیح طریقے سے پڑھنی ہے. اس میں سے کہ ہم نے کیا کریں گے، کیا جی اس میں سے، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ آ گیا جناب عالی کہ اس میں سے، ٹھیک ہے نا. تو اس لیے نمبروں کی کوئی پرواہ بھی نہ کرو. آپ کا استاد جی نمبر ہمارے جو ہیں، میں کہتا ہوں آپ کے نمبر چاہے کچھ بھی آ جائیں، لیکن آپ کی صرف نحو اچھی ہے، آپ علوم کے اوپر کر لو گے، گرفت کر لو گے، ٹھیک ہے نا. اور اگر نہیں ہوگی تو آپ نہیں کر سکو گے، ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اب دیکھو ذرا کہ عبارت پڑھنے کے اندر آپ نے کام کیا کرنا ہوتا ہے. عبارت پڑھنے میں آپ نے کیا کام کیا کرنا ہے، جس پہ استاد جی نے ایک وہ کیا ہے مطالعے کے حوالے سے، ایک عبارت میں نوک جھونک کا ایک انداز. یہ صرف میں اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ پھر میں تاکہ آگے چل کے ہم نے جو جو چیزیں آپ کی عبارت کے لیے ضروری ہوں گی، ہم نے ان چیزوں کو وہ کرنا ہوگا، جو اہم قوانین ہیں، اہم قواعد ہیں، ان چیزوں کو ہم دیکھیں گے، ٹھیک ہے نا. اب کہتے ہیں کہ جی میرے عزیز طالب علم، ایک حدیث ہمارے تلاوت فرمائیں. شاگرد، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ. اب استاذ، کل لکم ترکیب میں کیا واقعہ ہو رہا ہے؟ یہ مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا ہو رہا ہے،
मुब्तदा का एराब क्या होता है ये देखो, जिस तरह मैं आप लोगों से इजरा करवाता रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों में से अक्सर वही होंगे जो पहले मेरे पास इजरा वगैरह कर चुके होंगे। मुब्तदा का एराब क्या होता है? रफा होता है, यानी मुब्तदा मरफू होता है। अच्छा, रा इन तरकीब में क्या वाक्या हो रहा है? देखो जरा, देखो रा इन तरकीब में क्या हो रहा है? शागिर्द, खबर, खबर तो मरफू होती है, आप तो इसको मजरूर पढ़ रहे हैं, रा इन। देखो ना आप जरा, खबर है, कुल्लुकुम राइन, तुम में से हर एक क्या निगेबान है, तुम में से हर एक निगेबान है। उस्ताद जी मुझे गलत फहमी हुई, ये तो मुजाफुन इले है। उस्ताद बड़े अहमक हो, रात को मुताला नहीं किया, खड़े हो जाओ और मुताला करके आओ, ठीक है ना? उस्ताद जी वैसे किसी को कहते नहीं है इस तरह बड़े अहमक हो जाओ। उस्ताद जी तो इतने वो करते हैं कि तलबा खराब हो जाते हैं, इतनी उनके ऊपर शफकत का मामला होता है कि ये जो अहमक का लफ्ज भी निकलना जो है ना, ये जो है ना बड़ी उसकी बात है। वो तालिबे इल्म जो है ना पढ़ते ही नहीं है, इतने नरम है, इसी वजह से जो है। तो अब कहते हैं जी वक्फा बराए मुताला आ गया, ठीक है ना? ये लफ्ज भी क्या है? मुताला, ठीक है ना? मुतालिया नहीं होता, मुताला, ताला यु मुताला बाबे मुफाला, ठीक है ना? शागिर्द, उस्ताद जी मेरी समझ में यही आया कि ये मुजाफ नहीं है, क्योंकि आमतौर पर मजरूर दुनिया में दो ही चीजें वाकई होती हैं। देखो ना, अब वाकई, अब जिनको आता है वो कहेंगे उसके एक वाकई कैसा तालिबे इल्म कितना बूझ बुझकड़ है, लेकिन बात वो कर रहा है देखने के लिहाज से, कहते हैं रा इन मजरूर है ना, और है ये इसम में तनवीन आई हुई है, तनवीन आई हुई है, रा इन तनवीन आई हुई है इसम में। तो अब देखने के लिहाज से वो क्या कह रहा है? वो कहता है कि जी उस्ताद जी मजरूर दुनिया में दो ही चीजें होती हैं, मुजाफुन इले या मदखूल बहरफे जर, तो हरफे जर तो इस पर दाखिल नहीं है, लिहाजा ये मुजाफुन इले ही होगा, समझ आइए? अच्छा जी, अब ये उसने जो है ना उसमें से वो आ गया, तो कहते हैं जी ना उस्ताद अगर रा इन का लफ्ज मुजाफ है तो फिर यहाँ मुजाफ कौन सा लफ्ज है? मुजाफ कौन सा लफ्ज है? कुल्लू मुजाफ है, वो तो कुम की तरफ मुजाफ है, ठीक है ना? उस्ताद जी आहिस्ता से, फिर कुम जमीर मुजाफ हो गई, यानी कुम जमीर मुजाफ हो गई, यानी अब ये जैसे तालिबे इल्म करते हैं ना, कुल्लू कुम के अंदर से कुम जमीर, तुम्हारा अंदाज बतला रहा है कि आपको अपनी बात पर यकीन नहीं है। जैसे मैं आप लोगों से पूछता होता हूँ कि भाई आप लोग घबरा रहे होते हैं, तो अब मैं कहता हूँ कि जी आप मुझे बता रहे हैं या मुझसे पूछ रहे हैं, मेरे अजीज जमीर तो कभी मुजाफ हो नहीं सकती, इस तरह इसमें इशारा, इसमें मौसूल वगैरह कभी मुजाफ नहीं हो सकती। तो आपको एक नई बात पता चल रही है, पहले भी बताई हुई है आपको, लेकिन जिनको नहीं भी पता, देखो बच्चो जमीर कभी मुजाफ नहीं होती, ऐसे ही इसमें इशारा कभी मुजाफ नहीं होता, इसमें मौसूल कभी मुजाफ नहीं हो सकता, ठीक है ना? क्योंकि मुजाफ असल में नकिरा होता है, मुजाफ नकिरा होता है, वो मारिफा की वजह से, मुजाफुन इलैह की वजह से मारिफा बनता है, ठीक है ना? तो ये तो पहले से क्या है, तो इसलिए ये याद रखना कि जो चीजें मारिफा की अकसाम में से हैं वो क्या नहीं बन सकती हैं, उसमें से वो मुजाफ वाकया नहीं होंगी, ठीक हो गया? ये सिर्फ आपको भी बता रहा हूँ, उसमें से किताब मैंने भेज दिया अलामातुन्नाहविया के अंदर से। शागिर्द उस्ताद जी मैं थोड़ा बहुत गौर किया लेकिन समझ में नहीं आया, नहीं 10 मिनट, ये तो आपने गौर नहीं किया, ठीक है ना? ये तो आपने गौर नहीं किया, बल्कि जैसे सैर तफरी के लिए आदमी चिड़ियाघर का नज़ारा करता है, ठीक है ना? तो इस तरह जो है ना आपने ही कर लिया, ये जो है गौर व फिक्र, शागिर्द गौर फिक्र सोच में गुम जो है ना, मरफूना समझ नहीं आ रहा। अच्छा जी, अब देखो जरा बात, ये एराब की 16 किस्मों में से कौन सी किस्म है? राइन, ठीक है ना? ये एराब की 16 किस्मों में से कौन सी किस्म है? उस्ताद जी मुफरद मुनसरिफ सही, मुफरद मुनसरिफ सही, क्यों मैं कहता होता हूँ आपसे रा इन इस समय फेल है, हर्फ है, ठीक है ना? इसी को हम वो करते हैं, मैं कहता हूँ जी ये रा इन आ गया, ठीक है ना? रा इन, इसको आप देखते हैं जरा, मैं अपने उसमें करता हूँ, इस समय फेल है, हर्फ है, इस समय, ठीक है ना? इसम क्यों है? आप कहते हो सारी तनवीन नजर आ रही है तो इसलिए जो है ना ये क्या आ गया, इसम आ गया। अच्छा जी, इस क्या है, इसमें मुतमकिन है या इसमें गैर मुतमकिन है? तो आप कहते हैं जी इसमें मुतमकिन है, क्यों? क्योंकि इसमें गैर मुतमकिन की 8 अकसाम में से नहीं है। जब इसमें मुतमकिन है तो इस मुतमकिन की 16 किस्मों में से क्या है? तो आप देखते हो कि उस्ताद जी क्या हो सकता है, मुफरद मुसरिफ सही, जारी मजरा सही, कायम मकाम सही, ये सारे के सारे। तो अब उस्ताद शागिर्द भी यही कह रहा है, कहते हैं जी मुफरद मुसरिफ सही है, जब मुफरद मुसरिफ सही है तो इसका एराब क्या आएगा? हालत रफा में जमा, हालत नसब में फतह, हालत जर में कसरा, ठीक है? और यहाँ पे किस हालत में है आप देखते हो, तो आप कहते हो जी हालत अगर ये मजरूर है तो इसका मतलब हालत जरी होनी चाहिए, तो वो तो बात ठीक कर रहा था, फिर वो यही तो बात कर रहा था तालिबे इल्म, ठीक है ना? कि जी ये क्या होनी चाहिए, मुजाफुन इलैह होना चाहिए उसमें से। तो
तो कहते हैं इसका रफा जम्मा लफ्जी के साथ इसे जानी जमीन अराब की पाकिस्तान कौन सी किस्म बन सकती है। मालूम ऐसा होता है कि आपकी सर्फ कमजोर है, जो आप सबके साथ मसला है। राइन, ठीक है ना, राइन से की हो गया, ठीक है ना। अच्छा जी, तो अब आप बताएं कि राइन कौन सी है, ताकि आपकी सर्फ का कुछ इम्तिहान हो जाए। उस्ताद जी, दरअसल बात यह है कि मैंने मैट्रिक कर रखी थी, मुझे किसी ने मशवरा दिया कि आप तो समझदार हैं। ये वैसे वाकई लोग बड़े मशवरे देते होते हैं, कहते तुम तो क्या कर लोगे, 4-5 महीनों की बात है। मैं भी जब इंजीनियरिंग करके आया था ना, तो मुझे भी यही वो था, लोगों ने कहा कि यार तुम्हारे लिए तो क्या है, 8 साल जो है ना ये किए होंगे, ये तो बच्चों वाली बातें हैं, ठीक है। वो फिर जब मदरसे में आए तो फिर पता चला कि जो है होता क्या है, एक है पास करना और एक है कि चीज़ों को समझना, ठीक है ना। पास करने में तो यकीन करो, आप विफाक के इम्तिहान 2-2.5 महीने पढ़ के भी क्या कर सकते हो, आप इम्तिहान निकाल जाओगे। 2-2.5 महीने भी तुम थोड़ा सा सही पढ़ लो तो, ठीक है ना, रटे लगा के, आता कख ना हो, ठीक है ना। आप कहें उस्ताद जी आप ऐसी बातें कर, और मैं तखसुस पढ़ाता हूँ, मुझे भी पता है कि जो है ना, हाँ, क्या इस्तेदाद क्या होती है, सर्फ नाव आती नहीं है, इबारत पढ़ नहीं सकते हैं, कोई वो नहीं होता, लेकिन क्या होता है, दोहरा हदीस मुकम्मल हो चुका होता है, दोहरा हदीस मुकम्मल हो चुका होता है, ठीक है ना। तो इसमें से आया, ठीक हो गया। तो कहते हैं मैंने सर्फ मैंने अच्छा जी मैंने अच्छा जी तो कहते हैं दाखला मिल गया, इसलिए मैंने सिर्फ हाँ और अच्छा जी सर्फ और फारसी पढ़े बगैर सानिया शुरू कर दिया। ये तो मुझे अब मालूम हो रहा है कि इन सब कितना अहम है। अच्छा जी, तो घर भी किताबों में इसकी कितनी जरूरत पेश आती है, देखो। खिश्ते अव्वल चू नहत मेमार कज तासुरैया मे रवत दीवार कज। फारसी पढ़ रहे हो ना, खिश्ते अव्वल चू नहत मेमार कज, पहली ईंट अगर क्या कर दे, मेमार जो है ना मिस्त्री, अगर पहली ईंट क्या रख दे, टेढ़ी रख देगा ना, ता सुरैया मे रवत दीवार कज। तो याद रखो, सुरैया सितारे तक भी तुम पहुंच जाओगे ना, तो तुम्हारी दीवार क्या निकले, टेढ़ी ही होगी। इसलिए मेरी बातों को जरा कुछ तवज्जो कर लिया करो, जो मैं आप लोगों को बार बार जोर देता रहता हूँ, ऐसे नहीं देता बच्चों। आप कहोगे उस्ताद जी आपको क्या पढ़ी है, आपको क्या पढ़ी है, ठीक है हम पढ़ रहे हैं, फलां कर रहे हैं। मैं कहता हूँ नहीं भाई, जब पढ़ रहे हो ना, तो कम से कम, ये नहीं मैं कहता कि आप सारे क्या होंगे एक्सपर्ट होंगे, लेकिन मैं कहता हूँ कि आप कम से कम 80-90% तक अरबी इबारतों को समझने वाले बन जाओ, 80-90% तक बस, ठीक है ना। बाकी चीजें ना आए, मुश्किल मुश्किल तरकीबें, फलां चीजें, मुश्किल जंदरा केड़ा सी गए तो फलां क्या है, वो ना आए आपको, लेकिन आपको 80-90% क्या होनी चाहिए कि जिसको आप क्या कर सकते हो। चाहे आप, आपको उस्ताद जी हमने सारी जिंदगी क्या करना है, हमें तो कुरान वो पढ़ाना है और हम तो तफसीर पढ़ाएंगे, फलां करेंगे, मैं कहता हूँ भाई जो मर्जी करो बाद में, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि कल को कोई खड़पैंच अगर आ गया तो आपको क्या करेगा, 2 मिनट में आप पंचर हो जाओगे, 2 मिनट में पंचर हो जाओगे तुम। इसलिए बहुत जरूरी है कि तुम्हारी क्या होनी चाहिए, सर्फ नाव के ऊपर कुछ ना कुछ आपको पता हो चीजों के अंदर से। समझ आ रही है बात की, यही वो कह रहे हैं मेरे अजीज। आपके मुशीर ने आपको बहुत ही गलत मशवरा दिया, इल्म सर्फ को उलूम अरबिया दीनिया के अंदर बुनियादी मकाम हासिल है, और इल्म सर्फ व नहव की अहमियत के बारे में कूला मशहूर है, सर्फ उम्मुल उलूम है व नहव अबूहा। सर्फ क्या है, इल्म सर्फ उलूम के लिए बमंजिला माँ के है, उलूम के लिए बमंजिला माँ के है, ठीक है ना, देखो ना जरा, माँ के लिए, और ना मतलब बाप के लिए। जिस बच्चे के सर पर वालदैन के साया ना, वो यतीम होता है, इस तरह वो तालीम जिसको सर ना याद नहीं, वो भी बाकी उलूम के अंदर बमंजिला यतीम के बेयारो मददगार होगा। समझ आ रही है, नहीं समझ आई है, ठीक है ना। तो उनकी हुआ तालब इल्म को कोई वो लग गई, अभी इरशाद साहब सर को कामयाब सर शुरू करता हूँ, उसने बड़ी मेहनत की, काफी अरसा जो है ना वक्फा बरा याद कर देना सर, वक्फा आ गया, बहुत अरसा ये वक्फा रहा, ठीक है, ये वक्फा बहुत अरसा रहा है। अब आ गया जनाब उस्ताद मेरे अजीज, आज तो आप बड़े खुश खुरम नजर आ रहे हैं, क्या वजह है उस्ताद जी। मैं क्यों ना खुश हूँ, आपने मेरी खैरख्वाही के लिए जो मुबारक मशवरा दिया था वो तीर बहादुर साबित हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सर्फ की गर्दाने बमा कवानीन खूब याद कर ली हैं, अल्लाह के फजल से आज मुझे मालूम है राइन कौन सी है और आपको सोलह किस्म कौन सी किस्म है। समझ आइए, अच्छा जी, तो उस्ताद बारक अल्लाह फी इल्मिकुम व अमलिकुम, बताओ कौन सी किस्म है।
अच्छा जी, अब ये जो है दुआ, अच्छा ये किस्म नहीं, वो रा इन कौन सी किस्म है, ठीक है ना? तो अब देखो, रा इन असल में ये नाकिस से इसमें फाइल का सीगा है, ठीक है ना? जिनको मैंने वो करवाई थी उस्ताद जी की किताब से, तो बाकी हम चीज़ें करेंगे। अच्छा, कुछ बात साथी नए भी हो सकते हैं या ऐसे भी होंगे जो कहेंगे उस्ताद जी हमें तो नहीं पता, तो आप जो है वही कह रहे हैं कि पढ़ाया हुआ था तो फिर हमें क्यों पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना? तो ये क्या है, रा इन, ठीक है ना, दा इन, ठीक है ना? तो ये इसमें फाइल कैसे, क्योंकि असल में रा यून था, फिर या पर जमा शकील था, या तजुर्गा ने गिरा दी, फिर कैसा तो राइन हो गया, सुर किस्म से इसमें मनकूस है, काजिन की तरह इसमें मनकूस का रफ्ज़ के साथ, लिहाजा अब तक ये आसान हुई। देखो जरा हालत, अब यही देखो, ये अगर किसी को ना आता हो तो तुम उसको जो मर्जी कर लो ना, वो नहीं घूम सकता। अच्छा, अब ये रा इन बच्चों, क्या इसमें फाइल है, इसमें फाइल का वजन सुलासी मुजरद से फाइलुन के वजन पर आता है, ठीक है ना? फाइलुन के वजन पर आता है, तो ये क्या बनेगा, रा इन क्या होगा, असल में रा इयुन हो जाएगा। ये जिनको मैंने पढ़ाया हुआ है उनको तो मैं करवा करा के की होगा, मैं खुद थक गया हूँ इसकी तालीलात करवा करवा के। अच्छा, रा इयुन था, रा इयुन फाइलुन, ठीक है ना? अब इसको मैं लिखता कैसे हूं, इसको मैं लिखता ऐसे हूं, अच्छा जी, अब क्या आ गया, अच्छा जी, अब यहां पे आता है वो यदु तदु वाला कानून जो मैं इंशाल्लाह आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है ना? तो बच्चों, दो सूरतों में या की, या और वाव की हरकत माकबल को दी जाती है, ठीक है ना? दो सू चार सूरतें बन जाती हैं, और छह सूरतों में हरकत को गिरा दिया जाता है, ठीक है ना? छह सूरतों में हरकत को गिरा दिया जाता है, ठीक है ना? मैं अभी सिर्फ आपको ना एक वो बता देता हूँ कि जी वो किड़ी किड़ी सूरतें होती हैं जिनमें क्या करते हैं हम, हरकत को नकल करते हैं, नकली हरकत, इवू, यानी ऐसी कोई शक्ल आ रही हो ना, यानी वाव मजमूम हो, मा कबल मकसूर हो, बाद में ये, यानी उसके बाद वाव मद्दा आ रहा है, म्यू, ठीक है ना? या मजमूम आ गई है, मा बाद वाव मद्दा आ गया, मा कबल कसरा आ गया, ठीक है ना? तो ये समझो, ये तो वो गल समझ आ रही है, इवू ते म्यू में कहूंगा, इवू म्यू कहूंगा, इवू म्यू। अच्छा जी, ताजी ये कम बड़ा खराब है, बस एक उवू म्यू को याद कर लो तो कम बड़ा आसान हो जाएगा, उवी ते हुजी, बस इनू याद कर लो तो कम खरा आसान हो गया, इवू म्यू उवी हुई, इवू म्यू उवी हुई, ठीक है ना? इनके अंदर ना ये जो इस तरह की शक्लें आती हैं, इस तरह की शक्लें, ये लाजिम नहीं है कि जी उवी म्यू च्यू यही आ जाए, इस तरह की, ठीक है ना? तो इस तरह की जो शक्लें आ जाएंगी, समझ गए हो? इस तरह की चार शक्लें जो है ना, चार ही है ना, मैंने कहा चार है ना, चार हो गई ना, तो ये इसमें से चार हम इसको वो कर लेते हैं। वैसे दो वो होती हैं, दो में जायज होता है, दो के उसमें वो होता है वजूब होता है, बस आप चार कर लो, ठीक है? तो इन चार तरह की शक्लें जो है ना, चार तरह की शक्लें जो है, इवू म्यू उवी हुई, इवू म्यू उवी हुई, इनके अंदर क्या की जाती है, वाओ या की हरकत, वाओ या की हरकत माकबल को दी जाती है। बाकी इसके अलावा जहां पर भी वाओ मजमूम आ जाए या मजमूम आ जाए, वाओ मजमूम आ जाए या मजमूम आ जाए, वाओ मकसूर आ जाए या मकसूर आ जाए, ओ गल समझना बच्चो, मेरी मेरे अल्फाज पे गौर करना, इन सूरतों के अंदर नकल, हम हरकत को नकल करेंगे, माकबल को देंगे। इसके अलावा जहां पर भी वाव मजमूम आ जाए या मजमूम आ जाए, देखते जाना, वाव मजमूम आ जाए या मजमूम आ जाए, वाव मकसूर आ जाए या मकसूर आ जाए, तो वहां पे हरकत को गिरा देंगे। गल नहीं समझ आई है, गिरा देंगे, गल समझ गए हो? तो हुण देखो, या मजमूम आ गई है, इन चार शक्लों में से कोई शक्ल नहीं बन रही इसकी,
यून ये कोई शक्ल नहीं बन रही, इवू तो आपको इवू बन रही है ना, उसके बाद तो वाव आ रहा था, इतने तो कोई नहीं आ रहा, इयुन ठीक है, इनमें से कोई शक्ल नहीं बन रही है, तो उबी हुई भी नहीं बन रही है, तो की करना है, या की हरकत को गिरा देंगे। और ये देखो ना इल्मु सर्फ के अंदर ठीक है, वो चलो वो भी एक वो थी, लेकिन मुझे वाकई बड़ा दुख होता है वहां पे की कर तालील की करते हैं, यहाँ पे जम्मा सकील था तो गिर गया, यहाँ पे जम्मा सकील था, ये अगर खाते हर जगह किए थे ना तो यहाँ पे जम्मा इतने भी तो सकील था, म्यू के अंदर भी तो यहाँ पे जम्मा सकील था ठीक है ना, या वाव पे कसरा सकील था तो इतने भी तो सकील था, क्यों नहीं गिराया क्यों नहीं है फिर, समझ रहे हो? तो वो बात पूरी नहीं है, वो तालीलात पूरी नहीं है, इसलिए मैं कहता होता हूँ कि इल्मो सर्फ अवलैन आखिरैन पढ़ के बंदे की सर्फ के अंदर अच्छी इस्तेदाद नहीं बना करती है, ठीक है ना। हमारे बहुत अच्छे अच्छे असातिज़ा भी होते हैं जिन्होंने इल्मो सर्फ अवलैन आखिरैन पढ़ी हुई होती है, उनकी क्या नहीं होती है, वो इस्तेदाद नहीं बनती जिन्होंने इरशादुस सर्फ या सर्फुल अजीज वगैरह वो पढ़े हुए होते हैं, जो उनकी इस्तेदाद तो इस सर्फ के लिहाज से, समझ आ रही है बात की कि नहीं समझ आई है? तो मैं इसलिए तो आपको करवा रहा हूं ना बच्चों, उसी कमजोरी को तो दूर करने जा रहे हैं, ये तो कर रहा हूँ, ऐसा तो नहीं है कि आप कहोगे जी मैं ये क्यों करवा रहा हूँ आपको, ये एडवांस क्यों आया है फिर, समझ आई है? तो ये हो गया। उनकी हो गया देखो, इसमें से नहीं था तो ये अब या की हरकत गिर जाएगी ठीक है ना, हाँ वहां पे हरकत को गिरा देंगे बस, समझ आ रही है? उठे की करना है, वाओ मजमूम तो या मजमूम आ गया थे, वाओ मकसूर तो या मकसूर आ गया ठीक है ना, लेकिन अगर माकबल फतह आएगा वो काला वाला कानून लग जाएगा, ये भी याद रखना ठीक है ना, अगर इससे पहले क्या आ जाता ये याद रख लो, यहाँ पे अल्लाह के बंदो, ओ अल्लाह दे बंदो ठीक है ना, अगर वाओ या मुतहरिक आ जाए माकबल मफतू आ जाए तो वहां पे काला वाला कानून लग जाता है, अच्छा बस ये याद रखना, माकबल की आ जाए अगर फतह आ जाएगा तो काला वाला कानून, वाउ मुतहरिक या मुतहरिक माकबल मफतू तो काला वाला कानून लग जाता है, तो गिराना नहीं, समझ गए हो? बस ये इसी चीज को आपको बताना है, असल मकसद यही था। तो उनकी आ गया बच्चों, राइन आ गया, राइन हुन आए ना फंसे हुन, अब कहते हैं उस्ताद जी इल्तिकाए साकिनैन वाला मैंने कायदा करवाया था, लेकिन मैं आप लोगों को दोबारा भी कराऊंगा, इल्तिकाए साकिनैन वाला कायदा दोबारा भी कराऊंगा, अच्छा वो मैं करा चुका हूँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ही यदु तदु वाला कानून, नकलो हस्फ हरकत वाला कानून, ऐसे ही इल्तिकाए साकिनैन वाला ठीक है ना, इल्तिकाए साकिनैन जिन्होंने पढ़ा हुआ है, जिन्होंने नहीं पढ़ा हुआ परेशान ना होना, इल्तिकाए साकिनैन दो किस्म पर होता है, एक को कहते हैं अला हद ही और एक को कहते हैं अला गैर हद ही, अला हद ही केड़ा होता है, मतलब है कि जो बड़े ही की है उसूल पसंद इल्तिकाए साकिनैन है, अच्छा अला हद ही का की मतलब है उसूल पसंद है जो वो है कि पहला साकिन मद्दा हो या तस्गीर हो, सानी साकिन मुद्गम हो, कलमा भी एक हो तो अला हद ही होता है, तो उसको पढ़ना पड़ता है, उसकी छुट्टी नहीं कराते हैं ठीक है ना, समझ आइए, वो पढ़ना पड़ता है इल्तिकाए साकिनैन जो है वो भी जाए थे, अला गैर हदी मतलब जिड़ की है जो कि ये तालिब इल्म में ऐसा जो कि कोई उसूलों को कोई पाबंदी नहीं है उसमें ठीक है ना, तो अब क्या करते थे कि अब क्या हम कहते थे कि अगर पहला साकिन मद्दा ठीक है ना, पहला साकिन मद्दा या नूने खफीफा हो तो पहले साकिन को की कर दिया जाता है, गिरा दिया जाता है ठीक है ना, तो इतने की आ रहा है ये आ गया, और भी सूरतें थी लेकिन पहला साकिन मद्दा है क्योंकि या साकिन है माकबल मकसूर है तो ये या मद्दा है, तो ये गिर गया तो की बन जाएगा राइन हो गया, तो सुन मैनू राइन हो गया, अब ये क्या बन जाएगा राइन हो गया ठीक है ना, ये हो गया राइन हो गया, समझ आ रही है ठीक है। अब ये तो था अपने सरफी लिहाज से किता, आप कहते हो उस्ताद जी 16 किस्मों में से की बनेगा, इसमें मुतमकिन है ना, इसमें मुतमकिन 16 किस्म में कुछ बनना है, तो बच्चों ये अल काजी जिस तरह था ना, अगर अलिफ लाम बनाओगे तो अल काजी हो जाता है ठीक है ना, और अगर अलिफ लाम की छुट्टी हो जाए तो फिर वो काजिन बन जाता है, समझ आ रही है? वो नहीं समझ आई है, काजिन तो थे हमने अल काजी पढ़ा था, तो इससे ये की होगा अर्राई, अर्राई तो इसकी अलिफ लाम की छुट्टी करो तो फिर की बन जाएगा राइन बन जाएगा, समझ आई है? तो अल काजी तो अल काजी तो कल काजी तो अल काजी आ गया, तो हुण की करना है इसको ठीक है ना, हुण की करना है इससे
हमने 16 किस्मों में की पढ़ा हुआ था, इसका एराब की पढ़े ऐसी, ठीक है ना। तो इसमें मनकूस, ठीक है ना, इसमें मनकूस, ठीक है ना, इसमें मनकूस आ गया। तो हालते रफा में की होता था, जम्मा तकदीरी होता था, हालते नसब में फतह लफ्जी होता था। इसलिए जब इसकी हालते लफ्जी आएगी ना अलिफ लाम के बगैर, पता की आएगा, काजियन आएगा, ये याद रख लेना। अच्छा ये की आएगा, काजियन आएगा, फतह नजर आएगा, फतह लफ्जी आ जाएगा, काजियन आ जाएगा, नहीं समझ आई है, राइयन आ जाएगा, याद रखना। अच्छा हालते नस्बी, हालते रफी और जरी के अंदर की रहेगा वो, यही काजिन, काजिन ते राइन, राइन रहेगा, ठीक है। वो समझ आ रही है कि नहीं समझ आ रही है? अलिफ लाम आएगा तो अल काजिया हो जाएगा, अल काजिया, और अगर जमी जमा के हाथ होगी तो अल काजी हो जाएगा, वो इधर वही जमा गिर जाएगा, वही जमा गिर जाएगा, अर्राई आ जाएगा। अगर हालते रफी होगा तो अर्राई, हालते जरी होगी तो फिर की आएगा, फिर भी साकिन रहेगा, ये नहीं आएगा, बताया ना, या मजमूम हो या मकसूर हो उसमें से। एक मिनट है जरा, एक मिनट, एक मिनट। तो माशाल्लाह आपने वाकई सरफियात की है और आपने सही जवाब दिया, लिहाजा मेरे अजीज सरफी गदानों को खूब याद करें। एक मिनट बच्चो। अच्छा जी, तो लिहाजा आप क्या गया, सीखो खूब मश करें। अच्छा जी, तो कहते हैं कि जी खूब, क्योंकि जितनी ज़्यादा सीखों की मश हो उतनी ज़्यादा सीखों पहचान हो, जितना सीखों पहचान होगी इतनी ज़्यादा मुताले के अंदर कुत पैदा होगी और अरबी बात तर्जमा मफहूम समझने में आसानी होगी। समझ गए उस्ताद जी, राइन का माना मालूम नहीं लुगत में देखो। अच्छा जी, अच्छा जी उस्ताद जी, मुझे लुगत देखने का तरीका नहीं आता। चलो जी, हूँ ये अभी आ गया, लुगत देखने का तरीका नहीं आता मेरे अजीज। किसी लफ्ज़ का माना लुगत में देखने का तरीका ये है कि पहले जिस लफ्ज़ का माना देखना हो उस लफ्ज़ का मादा यानी असली हरूफ को मालूम करो। जैसे राइन है ना, अब इसके असली हरूफ मालूम करने हैं, और असली हरूफ को मालूम करने का तरीका यह है कि कलमे के अंदर जितने हरूफ जायदा हैं उनको गिरा दो। मसलन कलमे के अंदर ज़मीरें और अलामतें सब की सब जायद होती हैं, तो याद रखो कलमे के अंदर जो होती हैं ज़मीरें, ठीक है ना, जितने हरूफ, अच्छा तो कहते हैं तरीका ये, कलमे जितने हरूफ जायद हैं उनको गिरा दो, कलमे ज़मीरें और अलामतें सब की सब जायद होती हैं। समझ आइए, अलामतें और ज़मीरें यानी सब जायद होती हैं। अलामत से मुराद ख्वाब बाब और गद्दान की अलामत हो या तस्नियां जमा मोनस की अलामत हो, ये समझ लेना। अच्छा ये बहुत मज़े की बात उस्ताद जी ने बताई है। देखो यज़रीबू के अंदर कीड़ी ज़ायदा चीज़ कीड़ी है, या है हरूफ अतैन है ना, ये मुजारे की अलामत होती है, इन्हें छट दो। तज़रीबू में ता छट दो, अज़रीबू के अंदर की आ जाएगा, इन्हें थट दो, नज़रीबू में की कर दो, नज़रीबू ये हो जाएगा रूफ अतैन है। अच्छा यजरीबाने तजरीबाने के अंदर ये आने शाने जेड़ा है ना, इन्हू छडो, आने को छडो, तानू छडो, यानू छडो, ठीक है, तो की रह जाएगा, जर्ब रह जाएगा। समझ आई है? तो जायद जितने भी, तो सब के सब जितने भी वो होते हैं रूफे जायद हैं उनको गिरा दो, मतलब जमीरें और अलामतें, जमीरें और अलामतें। अलामत क्या है? अलामतें वो हैं चाहे वो बाब की हो, गर्दान की हो या तस्निया जमा की हो, सब के अंदर वो करना पड़ेगा, गिराना पड़ेगा। तो जितनी अलामतें हैं, ठीक है ना, जमीरें और अलामतें सब की सब जायद होती हैं। आगे अलामत से मुराद आम ख्वाह बाब और गर्दान की अलामत हो या तस्निया जमा और मोनस की अलामत हो, ठीक है ना, तस्निया बाब। समझ आई है अल्लाह के बंदो? समझ आ रही है? समझ आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? ठीक है, ये हो गई गल। अच्छा जी, तो अब ये समझ जाओ जितने भी अलामतें आ गई, अलामतें सब की सब गिरानी है, ज़मीरें सारी की सारी गिरानी है। बाप की अलामत होगी, क्या होती है, गर्दान की अलामत होगी, ये सारी की सारी अब हमने गिरानी है, ठीक है ना। अच्छा जी, अब देखो यज़रीबान तज़रीबान भी कर दिया, अलिफ ज़मीर और नून इराबी। अच्छा ज़रबता में की करोगे, ज़रबता में देखो ता गिरा दोगे, ये ज़मीर है, इन्हें छट दो, ज़रबतुमा में तुमा गिरा दो, ज़रबतुम में तुम गिरा दो, ठीक है, इनका मादा में कोई दखल नहीं। और समझ आ रही है? इस तरह अगर कोई हर्फ असली किसी कानून की वजह से गिरा हुआ है, किसी हर्फ से बदला हुआ है या किसी दूसरे हर्फ में इदगाम किया हुआ है, तो उसको मादा में वापस लाओ। ये बड़े मजे की बातें हैं, ठीक है ना, ये बड़े मजे की बातें हैं। अब क्या है अगली बात, देखो अगली बात क्या है कि इस तरह अगर कोई असली हर्फ किसी कानून की वजह से गिरा हुआ है,
असली हर्फ क्या था, कानून की वजह से गिर गया, ये था हजफ होना। इसको हजफ कहते हैं ना, कोई चीज इसको की कर देते हो, गिरा दिया, ये किसी हर्फ से बदला हुआ है, इब्दाल हुआ हुआ है, ठीक है ना, अबदाल हो गया, ठीक है ना, गोश से अबदाल हो गया, इब्दाल हो गया, ठीक है ना, किसी हर्फ के साथ बदला हुआ है, या किसी दूसरे हर्फ में इदगाम किया हुआ है, अगर इदगाम किया हुआ है तो उसको मादा में वापस लाओगे, उसको मादा में वापस लाओगे। अच्छा जी, अब फिर वही खाता आ गया, यहां ये बात पेश नजर रहे कि असली मादा को मालूम करने के लिए सर्फ के कवानीन और गर्दानों का याद होना इंतहाई जरूरी है, ठीक है ना, गर्दानों का और कवानीन का याद होना इंतहाई जरूरी है, बिलखुसूस अजवफ, नाकिस और लफीफ के सीगों के अंदर असली हरूफ के मालूम करने के लिए सीगों की पहचान इंतहाई जरूरी है, और तब होगी जब पहले गर्दाने और कवानीन याद हों। नहीं, गल समझ में आई है, अल्लाह दे बंदो समझ आई है उन्हों, इसीलिए बार बार कहता हूं कि आप पहचानोगे कैसे, उसके मादे तक कैसे पहुंचोगे, क्या वो करोगे, जब तक ये, जब तक कि आप वो नहीं कर लोगे, ठीक हो गया। तो आप कहते हो जी जरब तुम, जरब तुम में किया आ गया, जरब तुम में तुम की छुट्टी कर दो, जराबा रह गया। अच्छा, याईदू के अंदर इधर क्या हुआ है, हजफ हुआ हुआ है, इधर हजफ हुआ हुआ है, यऊ ईदू था, तो इसका मतलब है कि या को छुट्टी कराओ ते वाउदा वापस लाओ, ते वादा हो गया, समझ आइए, वादा। कुलना के अंदर क्या था, कुलना के अंदर नून थी, छुट्टी करो ना जरा, नून थी छुट्टी करो, क्योंकि ये तो जमीर की वो थी नून, ठीक है ना, जमीन छुट्टी करो, तो इधर भी वाव हजफ हुआ, तो कौल काफ वाव लाम आया हुआ था, समझ आ रही है। यु मिनूना में वाव नून थी, छुट्टी करो, तो इन्हें भी छुट्टी करो, या की भी छुट्टी करो, तो आमाना रह गया, देखा है काम आसान हो गया कि नहीं हो गया, आमाना हो गया, मादा निकालना कितना आसान हो गया। सल आ गया, सल सल आ गया, अच्छा जी सल आ गया, तो बच्चों इतने भी क्या हुआ हुआ, असल में ये इस अल से जो था ना वो इस अल से, तो इसमें से क्या है हुआ, हमजा इधर से हजफ हुआ हुआ है, तो साला इसका मादा की था, साला था, तो उसको मादा ये क्या आ गया, सीन ऐन लाम मादा आ गया। अच्छा, मातत इनकी छुट्टी करो, ते ये ता है माता, ये अलिफ वाव वाव था असल में, मवाता से, तो ये तब्दील हुआ हुआ, इब्दाली आई हुई, इब्दाल हुआ हुआ है, तो मवाता मादा। लम तन तफिक इन तफा, अच्छा ये तन तफिक आ गया, बच्चों इन लम दी छुट्टी करो, ते ता हरूफ अतैन में से इसकी भी छुट्टी करो, ते ता अतैन की अलामत, उसकी है बाबे इफ्तियाल की अलामत है, ऐसा ही है ना, बाबे इफ्तियाल की, ओए बच्चों अल्लाह दे बंदो, बाबे इफ्तियाल की अलामत है ता, ते उसकी इफ्तियाल की अलामत को भी छुट्टी करो, तो पीछे की रह जाएगा नून फा खा रह जाएगा, नफा खा, नहीं समझ आइए, नफा खा, ज्यादातर ऐसे ही चल रहा होगा कि अलिफ अगर आ रहे हैं या इस तरह की चीजें आ रही हैं, तो उसमें से यू मिनूना भी हो गया, इतका होने, देखो जरा इतका, इतका जो है ना, ये देखो यहाँ पे इदगाम हुआ हुआ है, इतका यहाँ पे थोड़ा सा आपको करना पड़ेगा इतका, ठीक है ना, तो वो अब यहाँ पे आप पहुंच नहीं सकते जब तक कानून ना आता हो, तो इव तका से ना, तो इव तका को अब ये था, इव तका है, इव तका, तो इन्हों छुट्टी कराओ, तो ये बाबे इफ्तियाल दी ता है, इन्हों भी छुट्टी कराओ, ते वकाया मादा रह जाएगा, ये रह गया वकाया, इतका, ठीक है ना, जब असली मादा मालूम हो गया, तो आप इसका माना लुगत की किसी किताब, मसलन मिसबाहुल लुगात और अलमुजद वगैरह में देखो, लुगत में पहले मुजरद अल्फाज के माना लिखे होते हैं, फिर मजीद के। अच्छा, अब लुगत को समझो जरा, लुगत में पहले क्या आएंगे, मुजरद अल्फाज के माना लिखे होते हैं, फिर मजीद के, फिर एक लफ्ज के कई कई माना होते हैं, एक लफ्ज के, लुगत आप लोगों ने थोड़ी बहुत देखना तो शुरू की होगी ना, ठीक है ना, लुगत देखनी शुरू की होगी ना थोड़ी बहुत, तो जो है तो उसमें अब क्या होता है, तो अब उसमें कई कई माना होते हैं, जो माना मकाम के मुनासिब वो माना, मिसाल के तौर पर कुदरी किताब तहारत सफ़ा 23 पर एक लफ्ज़ लम तन तफिक का माना मालूम करना, तो सबसे पहले उसका मादा निकालें, नफ़ा लुगत में नून वाली तख्ती निकालें, फिर उसमें वो सफ़ा इसमें नफ़ा वाला मादा लिखा है, इसमें नफ़ा मुजरद का पहला माना लिखा है मुँह से फूक मारना, ठीक है ना, नफ़ा के माना क्या, देखो मुजरद में उसका माना और है, वो गल समझ आई है, मुजरद में माना और है, ये खासियात अवाब, वो खासियात अवाब, अल्लाह दे बंदो, ठीक है ना। अब आ गया जी जिसमें आप लोगों ने की किते है, तुरे मारे हैं सेकंड ईयर वालों ने जो है ना, सारों ने बड़ा जिस कहते हैं की कहते हैं उसमें से,
रगड़ा आपको इल्मु सीगा के अंदर अच्छे नहीं वो किया आप लोगों ने, कोई बच्चे नंबर अच्छे नहीं लिए हैं इल्मु सीगा के अंदर, याति किया आप लोगों ने, ठीक है ना। अच्छा जी, नफखा मुझे का ये मान यहाँ पर ठीक नहीं, ठीक है ना, लिहाजा आगे देखते जाओ। अच्छा जी, नाफा का मानना ठीक नहीं है, फूंक मार, लम तन तफे, और बाब इतियाज से तलाश करो, क्योंकि बाब इतियाज के लहजे आगे देखा तो बाब इतियाज से मिल गया, और इन तफा का इसका माना फूलना, तो दूसरा मानना है बुलंद होना। इन तफा का दो माना आ रहे हैं, एक है फूलना और एक है बुलंद होना। तो यहाँ पे अब यहाँ पहला माना मुनासिब है कि वो लाश क्या नहीं है, फूली नहीं है, अभी तक लाश की नहीं हुई है, फूली नहीं है, लाश फूली नहीं है। तो यहाँ पहला माना, जब कुएं में कोई मुर्दार चूहा या कोई और जानवर पाया गया और गिरने उसे मालूम नहीं, और जानवर फूला फटा नहीं है, ठीक है ना, तो उस कुएं के पानी से वजू करने में नवाजी एक दिन एक रात में लौटाएंगे, मतलब कि से मुलाजा होकर चाहिए, समझ गए हो गए। तो रा इन का असली मादा और निकालते हैं फिर, इसका असली मादा दो एहतमाल है। अब देखो रा इन के अंदर यहाँ पे जो आप फंसते थे, अब रा इन में दो एहतमाल आते हैं, नाके से वावी होगा रा वा होगा, या नाके से याई होगा, ठीक है ना। अच्छा जी, अब रा इन दोनों तरह से आ सकता था ना, रा वा भी मादा हो सकता है, इसलिए मैं कहता होता हूँ आप लोगों को कि बच्चों मुजरद की जब ये चीज़ें आती हैं, जब इस तरह के वो आएंगे तो उधर आप क्या करते हो, आप लुगत के बगैर चल नहीं सकते हो। राया, अब इसको देखना है कि इनके अंदर क्या है, दो एहतमालात थे, तो कहते हैं रा यर उ रावन का माना है गलती से रुजू करना, गलती से रुजू करना, तो ये नहीं हो सकता, ये माना मुनासिब नहीं। तो रा या रा इसका माना कई माना है, निश्चय जी। अब इसके कई माना आते हैं, रा या रा के माना कई माना है, एक है जानवर का घास चरना, जानवर को घास चराना, अल्लाह दे बंदो और समझो ये लाजिम तर्जमा है, जानवर का घास चरना ये लाजिम ही है, ये लाजिम तर्जमा आया, ठीक है, वो घास चरना ते घास चराना ये मुतादी आ गया, समझ आ रही है, लुगत भी बता रहा हूँ आपको, लुगत भी बता रहा हूँ, ठीक है ना। अच्छा जी, त्योड़ा आ गया जी, सितारों के गुरूब का इंतजार करना, हिफाजत करना, क्योंकि चौथा माना ठीक बनता है, कुल्लुकुम राइन, तुम में से हर एक निगेबान है, हिफाजत करना, सबको मुहाफिज होने के बाद कई माना है। अच्छा जी, ऐसे राई आती है कि कई माना है, चरने वाला जानवर, जानवर जो चराए जाएं, कौम किसी हाकिम के मातहत आम लोग, अब किसी रईयत, रईयत के भी कई माना है, तो अब यहाँ चौथा माना चले, लिहाजा चौथा माना मतलब तुम में से हर एक निगेबान है, तुम में से हर एक उसके मातहत लोगों के, उससे हर एक मातहत के बारे में सवाल किया जाएगा। नहीं गल समझ आई है, नहीं समझ आई है, कुछ समझ आई है कि अभी समझ नहीं आई है, ठीक हो गया। ये मैंने सिर्फ आपको की था, ये ट्रेलर था असल में, ये आज का सिर्फ क्या था, एक ट्रेलर था, ट्रेलर बेसिकली, कि इसलिए कि जो है ना वो हमने इसको ज़रा चीज़ों को लेके चलना है, सारे माना याद नहीं रहते, लोगों से देखना पड़ता है ना, लोगों से देखना पड़ता है, हर किस को याद होते हैं, ये ट्रेलर था बेसिकली, ताकि हम जो है ना अब उसके अंदर से जो जाएंगे कि आमिल मामूल के ऊपर जो जाके, और फिर उसमें से जाके, फिर उसमें से, और मैं दोनों को कोशिश करूंगा, दोनों चीज़ों को साथ साथ लेके चलूंगा, सर्फ को भी साथ लेके चलूंगा, नहव को भी साथ ही लेके चलूंगा, अच्छा सर्फ को भी साथ लेके चलूंगा, नहव को भी साथ लेके चलूंगा, ताकि दोनों दोनों जो है ना वो होती रहे उसमें से। बाकी जब तक अल्लाह ताला ने जिंदगी दी ये काम चलता रहेगा, तो उसमें से ठीक हो गया, तो इंशाल्लाह बस फिर इतना ही रखते हैं, क्योंकि आगे मेरी या फिर क्लास है लिसानुल कुरान वाली, निशानुल कुरान वाली आगे क्लास है, उसमें देखते हैं अब इंशाल्लाह फिर। चलिए जी बस फिर, ठीक है, बस ये फिर मुकम्मल हो गई इंशाल्लाह, इसको बंद करते हैं और रिकॉर्डिंग ताकि वो हो जाएगी। चलिए फिर कल इंशाल्लाह 2 बजे इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे, और फिर अच्छा सबक किस किस दिन होगा, पीर मंगल बुध जुमेरात, पीर मंगल बुध जुमेरात। अब मैंने दसो जुम्मा हफ्ता, जुम्मे तो नहीं हो सकता, इतवार को नहीं हो सकता, हफ्ते को करना है या नहीं करना है, लिसानुल कुरान का मैं पीर मंगल बुध जुमेरात ही कराऊंगा उसमें से, ताकि मैं जुम्मा हफ्ता है उसमें से, हफ्ते को आप लोगों ने करना है, आप लोगों ने हफ्ते को करना है, सैटरडे को
हाँ टाइम थोड़ा है, तो मैं चाहता हूँ कि कुछ ना कुछ हो जाए, ठीक है, फिर हफ्ते को भी होगी, ठीक है ना। लिसानुल कुरान वाली मैं हफ्ते को नहीं किया करूँगा, हफ्ता इतवार तो उसमें से, और जुमा हफ्ता इतवार जो लिसानुल कुरान की 4 दिन वो होगी, और आप लोगों की 5 दिन होगी, पीर मंगल बुध जुमेरात एंड हफ्ता। गल समझ आ गई है, ताकि जो है ना ये चीज़ें कुछ निकल जाएँ, कुछ ना कुछ आपको अरबी इबारत के साथ मैं एक वो करवा जाऊँ। बाकी तो चीज़ें लंबी हैं, लेकिन इंशाल्लाह आप चल पड़ोगे बस फिर, ठीक है। चलो जी, ठीक है जी, अच्छा जी, फिर सलाम अलैकुम।